अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। तो मेरा नाम कैसर अब्बास है। मेरे चैनल का नाम कैसर ऑटो टेक्नीशियन है। तो आज हम इसी ऑटो टेक्नीशियन यानी कि बाइक के बारे में आपको एक मालूमात देने वाले हैं इस वीडियो में। तो वो मालूमात ये है कि जब आप बाइक चलाते हैं तो बाइक लेदर आवाज़ देते हैं, बाइक ब्रेक मारते हैं तो लेदर आवाज़ देते हैं, बाइक ची ची की यानी कि आवाज़ भी देते हैं और भी आवाज़ देते हैं, किर किर की कह सकते हैं, इसी तरह की सेम आवाज़ देते रहते हैं। तो इन आवाज़ से छुटकारा पाने के लिए इन आवाज़ का हल क्या है, ये आवाज़ किस वजह से देते हैं, तो हम आज इस वीडियो में आपको बताएँगे कि ये आवाज़ किस वजह से आती है। तो आप इस आवाज़ से बचने के लिए इसका क्या हल निकाल सकते हैं। तो वो बहुत ही आसान सा तरीका है, तो आप वीडियो पूरी देखें और वीडियो से इस मसले का हल निकालें। तो शुक्रिया, चलें वीडियो शुरू करते हैं। तो व्यूअर्स, ये हमारे पास एक बाइक है ये जिसका ना ये आवाज़ दे रहा है ये। तो मैं आपके सामने ये व्हील को आगे पीछे कर रहा हूँ तो ये आपके सामने आवाज़ दे रही है। तो हम इस व्हील को खोलेंगे और मैं आपको बताऊँगा कि ये किस वजह से आवाज़ कर रही है। तो ये देखें, ये इस के जो हब होते हैं ना, हब कह सकते हैं, ड्रम कह सकते हैं, तो उसके साथ ना लेदर के जो स्प्रिंग हो रहे हैं वो टच हो रहे हैं। तो अब हम इनका हल निकालेंगे। इसका हल यही है कि लेदर के स्प्रिंग पर ग्रीस लगा दी जाए। तो ये बहुत ही आसान सा हल है, क्योंकि लेदर के स्प्रिंग पर ग्रीस लगा दी जो फ्रिक्शन जिसे कहते हैं, रगड़ भी कहते हैं, तो वो पैदा नहीं होगी, जिसकी वजह से वो आपकी बाइक आवाज़ नहीं करेगी। तो ये लेदर के स्प्रिंग पर न हमने ग्रीस लगा दी है, तो इसी वजह से ये